वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू किचन विद सुंबल। कैसा तुम लोग? उम्मीद करती कि ठीक होंगे। मेरे प्यार प्यारे व्यूअर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आज अपने प्यार प्यारे व्यूअर्स को बनाना सिखाऊंगी दाल चिकन शामी। चलिए चलते हैं, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे चने की दाल थी जिसे हमने 2 घंटे पहले भिगो लिया था। ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ी थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। और अब हम इसे कर देंगे ऐड कढ़ाई के अंदर इस तरीके से। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे 2 से 3 अदद अदरक के टुकड़े और 4 से 5 अदद लहसुन के टुकड़े। ये हमने इसके अंदर शामिल कर दिया। 1 टेबलस्पून नमक, 1 टेबलस्पून सूखा धनिया पिसा हुआ, 1 टेबलस्पून अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे जीरा, 1 टेबलस्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं चिकन पाउडर और 1 टेबलस्पून शामी मसाला। ये हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। तमाम मसालों को हमने इसके अंदर डाल के ऐड कर दिया इसके अंदर। और अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं पानी, जो कि हमने 2 कप पानी ऐड किया है। और इसके अंदर हम ऐड कर रहे हैं 4 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, हमने 4 टेबलस्पून ऐड कर दिया। और अब हमने इसे कर लिया अच्छी तरह से मिक्स। और ये आप देख सकते हैं, इस तरह से हमने फ्लेम को रखना है लो टू मीडियम। 20 मिनट के लिए हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। से ये आप देख सकते हैं, इतना से ये पक चुका है। और इसके अंदर थोड़ी ही देर रह गई है। ये जब पानी खुश्क हो जाएगा तो ये हमारा तैयार हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। और कम पानी हो चुका है इसके अंदर से। तकरीबन ये 2-3 मिनट तक तैयार हो जाएगी। इसका जो पानी है वो सारा खुश्क हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। और अब हम इसकी फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे निकाल के हम कर लेंगे ठंडा। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, 1 पाव हमने यहाँ पे सीने का पीस ले लिया चिकन सीने का। और ये आप देख सकते हैं, हमने इसे हल्दी और नमक लगा के हमने इसे बॉईल कर लिया। और ये आप देख सकते हैं अंदर से। और अब हम इसे कर लेंगे रेशे करेंगे। अब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रेशे करना स्टार्ट करते हैं। सकते हैं हमने इस शामी में सकते हैं, इस तरीके से हमने लंबाई में ही इसके रेशे करने हैं। इस शामी के अंदर लंबाई बदलनी, ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, इस तरीके से हमने इन रेशों को कर लेना है। ये हमने अपने सारे चिकन को इसी तरह से रेशों में कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, हमारी दाल भी ठंडी हो चुकी है माशाल्लाह से। आपने हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करनी है, लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर करना है। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब करना है, ये आपकी तरफ से हमें प्यार मिलता है। ये आप देख सकते हैं, इस तरह से हम इनको कर लेंगे। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, हमने अपने सब चिकन को इसी तरह से इनके लंबे लंबे रेशे कर लिए हैं। ये आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं। ये जोन से हमने दाल को बॉईल किया था, इसे हमने इस तरीके से चॉप में डाल के चॉप कर दिया। ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास है 3 से 4 अदद हरी मिर्चें और थोड़ा सा पुदीना और हरी मिर्च हजमे के लिए बहुत ही अच्छी और बहुत ही मुफीद होती हैं। ये आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं, हमने इस तरीके से कर लिया। और अब हमने जौन से हमने अपनी दाल को चॉप कर रहे थे, इसके अंदर हमने पुदीना और हरी मिर्चों को ऐड कर देना है। ये आप देख सकते हैं। और इनको भी हम कर लेंगे चॉप।
तरीके से ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी दाल चॉप हो चुकी है। आधे से ज़्यादा दाल हमारी चॉप हो चुकी है। और अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं अंडा। ये हम अंडा इसलिए इसके अंदर ऐड करें कि हमें कोटिंग करने की अंडे की ज़रूरत ना पड़े। इस तरीके से हमने इसके अंदर अंडा ऐड कर दिया और इसे हमने दोबारा से एक मरतबा चॉप कर लेना है अच्छी तरह से। ये आप देख सकते हैं ये अंडा डालने के बाद भी हम इसे चॉप कर रहे हैं। इस तरीके से हम इसे चॉप कर लेंगे। माशाल्लाह से हमने अपने चिकन के रेशे भी कर लिए थे और अब हमने इसे एक लैदा बोल में शिफ्ट कर लेना है। ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं जो हमने अपनी दाल को चॉप कर लिया था वो भी हमने इसके अंदर मिक्स कर दिया है और इसे हम अच्छी तरह से कर रहे हैं मिक्स। ये आप देख सकते हैं। माशाल्लाह से ये आप देख सकते हैं सारा मिक्स हो चुका है और अब हम बना रहे हैं कटलेट्स, शामी कटलेट्स हम बना रहे हैं। ये आप देख सकते हैं। इस तरीके से हमने बना लिया। इस तरीके से ये आप देख सकते हैं। एक और बात हम बता देते हैं आपको, एक और बात कि इस तरीके से ये बनती है। और ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बनती है। माशाल्लाह से हमारी ये सारी टिक्कियाँ तैयार हो चुकी हैं कटलेट्स। और अब हम इनको करेंगे फ्राई। अब हम इसे अंडा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमने हाफ कप घी ले लिया जिसे हमने अच्छी तरह से गर्म कर लिया और इसके अंदर हम अब अपनी कटलेट्स रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। आपने जल्दी नहीं करनी है कि हम तेज़ आंच करके इसे जल्दी जल्दी से पका लें। इस तरह नहीं करना है। आपने अपने लो टू मीडियम फ्लेम रखना है और जो सा हमने इसके अंदर अंडा डाला है फिर ही उसका कच्चापन ख़त्म होगा। थोड़ी देर बाद हमने इसकी साइड्स को चेंज करना है इस तरीके से। आप देख सकते हैं इनकी हमने साइड्स को कर दिया है चेंज और ये आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा और बहुत ही लाइट कलर आ चुका है, गोल्डन कलर में ये आ चुकी हैं और बस थोड़ी देर तक ये फ्राई हो चुकी हैं। इस तरीके से ये आप देख सकते हैं। हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम अपनी बाकी फ्राई कर लेंगे। हो चुकी हैं और अब हम इनको करेंगे डिश आउट माशाल्लाह से। और अब हम इनको कर दिया है डिश आउट और अब हम आपको दिखाएंगे कि ये अंदर से कैसी बनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से ये आप देख सकते हैं अंदर से माशाल्लाह माशाल्लाह से। और अब आपने इसे इंजॉय करना है, रायते के साथ आपने इसे इंजॉय करना है। ये आप देख सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है प्लीज़ इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।